दोस्तों ये पंच का प्योर प्लस मॉडल है, सीएनजी और पेट्रोल। अभी हम इसका आवाज़ चेक करवाएंगे आपको पेट्रोल और सीएनजी दोनों में। ठीक है, तो बोनट पहले खोल देते हैं हम। ये देखिए, सबसे पहले बोनट खोल दिए। अभी इसको गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। ठीक है, स्टार्ट करते हैं और आपको आवाज़ सुनाते हैं कि क्या कितना नॉइज़ है, कितना वाइब्रेशन है इंजन में। पहले पेट्रोल पे स्टार्ट करते हैं। ठीक है, ये देखो, ये सीएनजी था, मैंने पेट्रोल कर दिया है। अभी इसको स्टार्ट करते हैं। ये देखो दोस्त, ये आवाज़ है। ठीक है, ये देखो, मैं ग्लास रख के टेस्ट करवाता हूँ। ये देखो, ये पेट्रोल पे है दोस्त, पेट्रोल पे गाड़ी की साउंड है ये, देख लो। अभी ग्लास हटा दे रहे हैं और अब चलते हैं इनको सीएनजी पे स्टार्ट करके ना इनका नॉइज़ चेक करते हैं। सीएनजी पे है। ये सीएनजी पे है दोस्त। अभी देखो, बोनट बंद करने के बाद इसकी साउंड देखना। ठीक है दोस्तों, ये थे टाटा का पंच का 3 सिलेंडर इंजन का साउंड। अब तक के लिए इतना ही, बाकी थैंक यू।